समुंदर जिसके बारे में सोचकर ही डर लगता है। लेकिन अगर आपको भी लगता है कि समुद्र की गहराइयों में सिर्फ हीरे, मोती और सोना मौजूद है, तो आप अच्छा। गलत सोचते हैं। समुद्र की सबसे गहरी जगह है मारियाना ट्रेंच, जो प्रशांत महासागर के अंदर एक विशाल 3000 मीटर में फैला हुआ एक गड्ढा है, जो लगभग 8 किलोमीटर गहरा है। यहाँ तक बिल्कुल भी सनलाइट नहीं पहुँच पाती है, अच्छा। इसीलिए यहाँ एकदम अंधेरा है। यहाँ की गहराई में इतना ज्यादा दबाव होता है कि अगर कोई इंसानी शरीर यहाँ चला जाए तो वह 1 सेकंड में ही फट जाएगा। लेकिन सोचने वाली बात तो ये है कि इतनी गहराई और दबाव के बावजूद यहाँ बहुत से जीव मौजूद हैं, जिनके बारे में हम इंसानों को कोई आइडिया नहीं है, और ना ही उन जीवों को इंसानों के अस्तित्व के बारे में पता है। अगर आप भी साइंस और मिस्ट्री में दिलचस्पी रखते हैं, इससे जरूर जुड़ें।